अगर आपका भी आईफोन है और मदरबोर्ड का इश्यू है, सर्विस सेंटर गए हो, कस्टमर को सर्विस सेंटर वाले खर्चा ऐसा बता रहे हैं कि उतने में सेकंड हैंड मोबाइल आपको मिल जाएगा। ये आईफोन के मदरबोर्ड रिपेयरिंग के लिए हमारे पास आते हैं। इसमें सीपीयू का प्रॉब्लम आता है, रैम का इशू आता है, हार्ड डिस्क का इशू आता है, मदरबोर्ड स्वैप करना होता है। बहुत सारे कस्टमर्स के लिए डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वो लोग बोलते हैं भाई खर्चा जितना चाहे ले लो, लेकिन डेटा लाके दे दो, तो हम उनको डेटा स्वैप करके देंगे, मदरबोर्ड आपका स्वैप हो जाएगा। आपके अगर आईफोन के कैमराज है, जो आईफोन 11, 12, 13, 14, 15, 15 प्लस, 16, सारे कैमराज अवेलेबल है, जेन्यून पार्ट्स में अवेलेबल है। कोई लोकल डुप्लीकेट कॉपी आइटम नहीं बेचता। शॉप पे विजिट करना, चेक करना, वेरीफाई करना, उसके बाद रिपेयर करना। आपको भी अपना आईफोन रिपेयर करना है तो मेरी शॉप पे जरूर विजिट कीजिए। तो या नियमच्या बरोबर आणि मोबाईल रिपेयर करा।